नमस्कार, मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज हम टिनिटस ऑरियम कानों में विभिन्न प्रकार की आवाज़ें आने की होम्योपैथी दवा की चर्चा करेंगे। वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह से समझ पाएँ। तो आइए समझते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुंच सके। स्नायुविक दुर्बलता के कारण कभी-कभी एक या दोनों कानों में विभिन्न प्रकार की आवाजें सुनाई देने लगती है, जिसका लक्षणानुसार उपचार निम्न प्रकार से है। यहाँ मैं कारण की जिक्र ना करते हुए डायरेक्ट लक्षण और उसकी होम्योपैथिक दवा की चर्चा कर रहा हूँ। सबसे पहला लक्षण कानों में भनभनाहट सुनाई देना। कानों में भनभनाहट की आवाज एवं बहरापन दोनों बीमारियों में काम आता है कॉस्टिकम दवा। कॉस्टिकम हम होम्योपैथिक दवा जो है इसकी 200 पोटेंसी में हमें उपयोग करना है। कॉस्टिकम 200 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में सिर्फ एक बार सुबह सुबह जीभ पे टपका लिया करें। करीब करीब 1 महीने तक इस दवा का सेवन करेंगे तो आपको कानों में भनभनाहट की जो आवाज आ रही है और बहरापन में दोनों में बहुत अधिक लाभ करेगा। दूसरा लक्षण कानों में झनझनाहट सुनाई देना। कानों में झनझनाहट या घंटी बजने जैसी टन टन की आवाज सुनाई देने पर काम आती है कैनबिस इंडिका। अगर ऐसी समस्या है, झनझनाहट की आवाज या घंटी बजने जैसी टन टन की आवाज कानों में सुनाई दे रही है तो आप कैनबिस इंडिका 30 पोटेंसी का उपयोग करें। इस दवा की 2 बूंद सुबह और शाम डायरेक्टली जीभ पर टपकाया करें। करीब करीब 1 महीने तक ऐसा करेंगे तो आपको कानों में झनझनाहट, घंटी बजने जैसी आवाज पूरी तरह से ठीक हो जाएगा, बहुत अधिक लाभ मिलेगा। अगला लक्षण कानों में हिस हिस सुनाई देना। कानों में हिस हिस या मोटर जैसी या सिसकारी जैसी आवाज सुनाई देने पर बहुत अच्छा काम करती है चिनिनम सल्फ। आपको चिनिनम सल्फ 3x पोटेंसी का इस्तेमाल करना है। इसकी 4 गोली मुंह में लेकर दिन में 2 बार सुबह और शाम चूसना है। आप करीब करीब 1 महीने चिनिनम सल्फ 3x का प्रयोग करें तो कानों में हिस हिस, मोटर जैसी या सिसकारी जैसी आवाज पूरी तरह से ठीक हो जाता है। अगला लक्षण कानों में गर्जन सुनाई देना। कानों में गर्जन की आवाज सुनाई देने पर सबसे उपयोगी दवा है लाइकोपोडियम। आपको लाइकोपोडियम 200 पोटेंसी में इस्तेमाल करना है। इसकी 2 बूंद दिन में सिर्फ एक बार सुबह सुबह आपको जीभ पर टपकाना है। अगर कानों में गर्जन जैसी आवाज है तो आप इस दवा का उपयोग अवश्य करें। करीब करीब 1 महीने तक तो लाइकोपोडियम 200 पोटेंसी का उपयोग करें। दिन में सिर्फ एक बार 2 बूंद यह दवा अपना काम करना स्टार्ट कर देगा और कानों में गर्जन की आवाज जो सुनाई दे रही है उसे धीरे धीरे ठीक कर देगा। अगला लक्षण कानों में साए साए सुनाई देना। इसके लिए 2 दवा बहुत अच्छी है। कानों में अगर साए साए की आवाज आ रही है तो काली आयोड 30 पोटेंसी और थियोसिनेमिनम 3x में इन दोनों दवाओं का उपयोग करें। काली आयोड सुबह में 2 बूंद जीभ पर टपका लें और थियोसिनेमिनम 3x की 4 गोली मुंह में लेकर चूस लें शाम में। सुबह और शाम इन दोनों औषधि का अगर आप इस्तेमाल करेंगे, नियमित रूप से सेवन करेंगे तो आपको कानों में जो साए साए की आवाज आती है, ऐसा लगता है हवा की साए साए की आवाज आ रही है, चाहे आप खाना चबाते हैं तब भी आपको साए साए की आवाज आने लगती है। ऐसे में काली आयोड और थियोसिनेमिनम 3x में इस्तेमाल करें। ऐसा लक्षण पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। स्त्रियों को मासिक के दिनों में कानों में शब्द सुनाई देना। यदि स्त्रियों को मासिक से पहले या मासिक के दिनों में कानों में शब्द सुनाई देता है तो ऐसे में 2 दवाई क्रियोजोटम 30 पोटेंसी और पेट्रोलियम 30 पोटेंसी बहुत अधिक लाभ देता है। सुबह क्रियोजोटम 30 पोटेंसी की 2 बूंद जीभ पे टपका लें और शाम में पेट्रोलियम 30 पोटेंसी की 2 बूंद शाम में जीभ पे डायरेक्टली टपका लें। आपको ऐसी समस्या जो स्त्रियों के मासिक दिनों में कानों में शब्द सुनाई दे रहे हैं पूरी तरह से ठीक हो जाएगा अगर 1 महीने दवा लेंगे तो। लक्षणों के आधार पर अगर आप बताए हुए दवा का सेवन करेंगे तो जो आपके कानों में अजीब सी आवाजें आ रही हैं वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। दवा का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है तो आप निसंकोच लक्षण मिलने पर दवा का उपयोग कर सकते हैं। आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर समझने में परेशानी आ रही हो या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं या आप अपने एड्रेस पे दवा मंगवाना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर 9006242658 पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। 2 दवा लेने के बीच हमेशा 15 मिनट का गैप दें। खाना खाने के आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद ही दवा लें। कच्चा प्याज और खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। WSI, रेक्वेग, SBL, एडिल किसी भी कंपनी की दवा आप ले सकते हैं, सभी अच्छी है। धन्यवाद।